मीशो पर इतनी अजीब सी इयरिंग मैंने देखी, मैंने सोचा ऐसा कौन पहनता है, बट मैंने सोचा कि ट्राई करती हूँ कैसा लगेगा मेरे ऊपर। तो मैंने इसको ऑर्डर करा एंड ऑर्डर करने के बाद मुझे आज रिसीव हो गया एंड लुक एट दिस। पहले तो इतना कंफ्यूजिंग था कि इसको पहनेंगे कैसे, बट फिर मैंने ध्यान दिया कि इमेज भी थी जब मैंने इसको परचेज करी थी। तो जो आपको हुक दिख रहा है ना, वो आपको एक्चुअली अपने कान के ऊपर लगाना है, और जो नीचे लाइन्स दिख रही है ना पतली सी, वो आपको अपने कान में लगाना है। आपको ऐसे समझ बिल्कुल नहीं आएगा, इसके ऊपर मैं वीडियो डाल दूंगी एंड आपको कोड भी बता दूंगी। अभी बताओ कि इस इयरिंग को देख के आपको क्या समझ में आएगा, इसको कैसे पहनेंगे, एंड मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि ये इयरिंग आपको कैसी लगी।